पान की पत्ती को मैजिकल लिप्स के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें विटामिन सी, थायमीन, कैरोटीन, नासिन, कैल्शियम जैसे एलिमेंट पाए जाते हैं। इसका नेचर अल्कलाइन होता है और साथ ही साथ ये रिस्पिरेटरी ऑर्गन के लिए मैजिकल इफेक्ट दिखाता है। यदि किसी का इम्यूनिटी लो हो, गले में बार बार खराश हो रहा हो, कफ एंड कोल्ड की समस्या हो, साथ ही साथ यदि किसी को अस्थमा की समस्या हो, तो पान की पत्ती में एक लौंग, 3-4 काली मिर्च, एक इलायची और 1 चम्मच हनी को लेकर इसे खाएं। दिन में 2 से 3 बार खाइए। गले के खराश में आपको तुरंत राहत